सो हेयर व्हाट्सअप गाइस, दिस इज अखिल एंड यू आर वाचिंग टेक्नो अखिल। सो गाइस, अगर आपका बजट है 1 लाख रुपीज़ और आप जो कि एक गेमिंग पीसी बिल्ड करना चाहते हैं जिसमें कि आप जो कि वीडियो एडिटिंग और लाइव स्ट्रीमिंग भी कर सके, तो यार वीडियो को एंड तक देखते रहिए। आज की इस वीडियो में मैं आपको जो कि बहुत ही बढ़िया जो कि गेमिंग पीसी बिल्ड सजेस्ट करने रहा हूँ, जिससे कि आप जो कि बहुत ही तबाही लेवल वाली जो कि परफॉर्मेंस निकाल सकते हैं। तो यार वीडियो को एंड तक देखते रहिए। चैनल पे नए हैं तो चैनल को जो कि सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करिए, मत जाना। चलिएगा इस वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। सो गाइस, इस वाले पीसी बिल्ड में हमने जो कि प्रोसेसर यूज किया है वो आता है AMD की तरफ से Ryzen 7 2700। नाउ यार ये जो कि सेकंड जनरेशन का AMD का प्रोसेसर है गाइस, लेकिन यार बहुत ही वैल्यू फॉर मनी जो कि ये प्रोसेसर है। इसमें आपको जो कि 8 कोर 16 थ्रेड देखने को मिल जाते हैं जो कि आपकी लाइव स्ट्रीमिंग और गेमिंग वीडियो एडिटिंग में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेंगे गाइस। लाइव स्ट्रीमिंग में तो यार बहुत ही तबाही लेवल वाली, बहुत ही लैग फ्री जो कि आपको जो कि लाइव स्ट्रीमिंग करवा देंगे। 8 कोर 16 थ्रेड्स। बेस क्लॉक की बात करूँ तो गाइस 3.2 गीगाहर्ट्ज़ की आपको जो कि बेस क्लॉक देखने को मिल जाती है। बूस्ट क्लॉक की बात करूँ तो 4.1 गीगाहर्ट्ज़ की देखने को मिल जाती है गाइस। 20 MB की आपको जो कि कैश मेमोरी देखने को मिल जाती है। M4 सर्किट के साथ ये वाला जो कि प्रोसेसर आपको देखने को मिल जाता है। 65 वाट की आपको जो कि TDP सॉरी प्रोसेसर की देखने को मिल जाती है। सो बहुत ही बढ़िया प्रोसेसर है। प्राइस की बात करूँ तो 13,700 रुपीज़ की प्राइस है। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है, आप जाके वहाँ से जो कि इस वाले प्रोसेसर को जो कि परचेस कर सकते हैं। ना यार मदरबोर्ड की बात करूँ तो गाइस, इस वाले पीसी बिल्ड में हमने जो कि MSI की तरफ से आने वाला B450 टोमाहोक मैक्स भी के मदरबोर्ड यूज किया गया है, जो कि यार बजट बिल्ड के लिए बहुत ही बढ़िया जो कि ये मदरबोर्ड है। अगर आप जो कि ये अल्टीमेट लेवल वाला एक पीसी बिल्ड करना चाहते हैं तो यार इससे अच्छा मदरबोर्ड आपको इस वाले प्राइस सेगमेंट में कोई और देखने को नहीं मिलता। सो गाइस, M4 के सॉकेट के साथ आपको जो कि ये वाला मदरबोर्ड देखने को मिल जाता है। इसमें आप जो कि AMD के जो कि सारे जो कि प्रोसेसर को बैठा सकते हैं गाइस, AMD Ryzen 5 Ryzen 7 के। सो गाइस, इसमें आपको जो कि DDR4 वाले 4 रैम स्लॉट्स देखने को मिल जाते हैं और RGB हेडर देखने को मिल जाता है, जिससे कि आप जो कि आपके कैबिनेट की और रैम की जो कि RGB को सिंक कर सकते हैं गाइस आपके जो कि ये सॉफ्टवेयर के थ्रू। सो गाइस, प्राइस की बात करूँ तो गाइस 15,000 रुपीज़ की प्राइस है। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है गाइस। बहुत ही बढ़िया मदरबोर्ड है गाइस, आप जाके वहाँ से जो कि परचेस कर सकते हैं। ना यार रैम की बात करूँ तो गाइस, इस वाले पीसी में हमने जो कि टोटली 16 GB वाली रैम यूज़ की है, 16 GB की रैम। सो DDR4 वाली कोर्सा की तरफ से आने वाली वेंजेंस रैम है गाइस। इसमें आपको जो कि 300 मेगाहर्ट्ज़ की आपको जो कि रैम देखने को मिल जाती है। 16 GB की एक ही स्टिक हमने जो कि यूज़ किए है, बिकॉज यार 8 GB की 2 स्टिक अगर आप यूज़ करते हो ये वो थोड़ी जो कि ये कॉस्टली हो जाती है 1000 to 1500 रुपीज़। इसलिए हमने जो कि 16 GB वाली रैम जो कि यूज़ किए गए, जो कि आपको जो कि 17,500 रुपीज़ को देखने को मिल जाएगी। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है गाइस, आप जाके वहाँ से जो कि रैम को परचेस कर सकते हैं। तो यार अभी जो कि मैं स्टोरेज के बारे में बात करूँ तो गाइस, इस वाले पीसी में हमने जो कि एक SSD यूज़ किया गया जो कि आती है वेस्टर्न डिजिटल की तरफ से NVMe M.2 240 GB वाले हमने जो कि SSD यूज़ किए गए, जो कि आपके जो कि पीसी के बूटिंग टाइम में जो कि जल्दी आपकी जो कि विंडोज़ को लोड करने में हेल्प करती है गाइस। बहुत ही बढ़िया SSD है गाइस। प्राइस की बात करूँ तो गाइस 4,590 रुपीज़ की प्राइस है। मस्ट आपको जो कि SSD आपके पीसी में बताना है गाइस, क्योंकि यार इससे आपकी जो कि परफॉर्मेंस में बूस्ट देखने को मिल जाता है। सो गाइस, एज अ मास स्टोरेज हमने जो कि वेस्टर्न डिजिटल की तरफ से आने वाली हार्ड डिस्क यूज़ किया गया 1 TB वाली। सो गाइस, इसमें क्या आप जो कि आपके गेम्स और आपकी जो कि अदर सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर पाओगे। तो यार प्राइस की बात करूँ तो 4,100 रुपीज़ की प्राइस है। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है, आप जाके वहाँ से जो कि हार्ड डिस्क को भी परचेस कर सकते हैं। सो गाइस, ग्राफिक कार्ड की बात करूँ तो गाइस तबाही लेवल वाला ग्राफिक कार्ड हमने इस वाले पीसी में यूज़ किया है, जो कि आता है गीगाबाइट की तरफ से GeForce RTX 2060 सुपर ग्राफिक कार्ड यूज़ किया है, जिसमें कि आपको जो कि 8 GB वाली GDDR6 टाइप की आपको जो कि ये रैम देखने को मिल जाती है गाइस। 2 विंड फैन आपको देखने को मिल जाते हैं गाइस, और साथ ही में आपको जो कि ये 2176 कूड़ा कोर्स देखने को मिल जाते हैं। 1680 मेगाहर्ट्ज़ की आपको जो कि ये बूस्ट क्लॉक देखने को मिल जाती है। 256 बिट का मेमोरी बस आपको जो कि देखने को इस वाले ग्राफिक कार्ड में देखने को मिल जाता है। ओवर क्लॉकिंग एडिशन वाला ग्राफिक कार्ड है, बहुत ही बढ़िया ग्राफिक कार्ड है। इससे कि आप जो कि 2K तक आप जो कि बहुत ही आराम से गेमिंग कर पाओगे, और वीडियो एडिटिंग में आप जो कि 4K लेवल तक कर पाओगे। सो गाइस, ग्राफिक कार्ड की प्राइस की बात करूँ तो 36,500 रुपीज़ की प्राइस है। बहुत ही बढ़िया ग्राफिक कार्ड है, आप जो कि तबाही लेवल की गेमिंग कर पाओगे इस वाले ग्राफिक कार्ड से। लिंक जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है, आप जाके वहाँ से ग्राफिक कार्ड को परचेस कर सकते हैं। सो गाइस, पावर सप्लाई की बात करूँ तो गाइस, इस वाले पीसी में हमने जो कि एंटेक की तरफ से आने वाले नियो एको 650M पावर सप्लाई यूज़ किए गए, जो कि 650 वाट ये पावर सप्लाई है गाइस। सो गाइस, एक पावर सप्लाई आपको जो कि 80+ ब्रोंज सर्टिफिकेशन के साथ देखने को मिल जाती है गाइस, और इसमें आपको जो कि 120 mm वाला बहुत ही लो साउंड वाला जो कि फैन देखने को मिल जाता है गाइस पावर सप्लाई के अंदर। बहुत ही बढ़िया
पावर सप्लाई है गाइस, इसमें पावर सप्लाई के साथ आपको जो कि ब्रेडेड केबल्स भी देखने को मिल जाते हैं। सो इस प्राइस की बात करूँ तो गाइस 5150 रुपीज़ की प्राइस है गाइस, बहुत ही बढ़िया पावर सप्लाई है गाइस। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन्ड है, आप जाके वहाँ से जो कि पावर सप्लाई को भी परचेस कर सकते हैं। सो गाइस कैबिनेट की बात करूँ तो गाइस इस वाले पीसीबी में हमने जो कि डीप कूल की तरफ से आने वाला मैट्रिक्स 55 मैश कैबिनेट यूज़ किया है गाइस, जो कि बहुत ही बढ़िया कैबिनेट है गाइस। इसमें आपको जो कि ये 3 RGB फैंस फ्रंट में आपको जो कि प्री इंस्टॉल देखने को मिल जाते हैं, जो कि बहुत ही बढ़िया बात है। फ्रंट में आपको जो कि मैश टाइप का डिज़ाइन देखने को मिल जाता है गाइस, जहाँ से आपकी जो कि एयर वेंटिलेशन बहुत ही बढ़िया तरीके से हो पाएगी। और आपको जो कि इसके ऊपर की तरफ आपको जो कि ये डस्ट फिल्टर भी देखने को मिल जाता है गाइस। ऊपर की तरफ आप जो कि 240 mm का एक रेडिएटर या तो ये 120 mm के 2 फैंस बैठा सकते हैं गाइस। और गाइस इसमें आपको जो कि ये PSU स्लॉट भी देखने को मिल जाता है गाइस, बहुत ही बढ़िया जो कि कैबिनेट देखने को मिल जाता है। मेटालिक बॉडी फिनिशिंग के साथ आपको जो कि कैबिनेट देखने को मिल जाता है गाइस। पोर्ट्स की बात करूँ तो गाइस इसमें आपको जो कि ये 2 टाइप ए USB 2.0 के पोर्ट देखने को मिल जाते हैं। USB 3.2 के आपको जो कि एक पोर्ट देखने को मिल जाता है। RGB कंट्रोलिंग बटन देखने को मिल जाता है गाइस। ऑडियो पोर्ट देखने को मिल जाता है, और साथ ही में आपको जो कि पावर ऑन ऑफ बटन कैबिनेट पर आपको जो कि ये देखने को मिल जाता है। सो बहुत ही बढ़िया जो कि ये कैबिनेट है गाइस। प्राइस की बात करूँ तो गाइस 5175 रुपीज़ की प्राइस है। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन्ड है, आप जाके वहाँ से जो कि कैबिनेट को परचेस कर सकते हैं। ना यार अगर आप जो कि ये इन फ्यूचर आपकी जो कि ये प्रोसेसर को ओवरक्लॉक करना चाहते हैं तो यार आप जो कि स्टॉक कूलर पे जो कि इस वाले प्रोसेसर को ओवरक्लॉक नहीं कर पाओगे, इसलिए आपको जो कि एक आफ्टर मार्केट कूलर जो कि परचेस कर लेना पड़ेगा, जो कि आता है गाइस डीप कूल की तरफ से गैमेक्स L240 V2, जो कि ये आफ्टर मार्केट कूलर आपको देखने को मिल जाता है गाइस। वाटर कूलर देखने को मिल जाता है गाइस, लिक्विड कूलर। सो गाइस इसमें आपको जो कि ये RGB AI वो कूलर ये वाला आपको देखने को मिल जाता है। इसमें आपको जो कि RGB लाइट्स देखने को मिल जाते हैं गाइस। ये वाला कूलर आपके जो कि ये प्रोसेसर के टेम्परेचर को कंट्रोल करने में हेल्प करेगा गाइस, और साथ ही में आपको जो कि ये प्रोसेसर को कूल रखने में हेल्प करेगा गाइस। बहुत ही बढ़िया आपको जो कि ये लिक्विड कूलर देखने को मिल जाता है गाइस। इसमें आपको जो कि 2 120 mm के फैंस देखने को मिल जाते हैं, जो कि आप जो कि कैबिनेट के ऊपर की तरफ जो कि ये फिट कर सकते हैं इनमें। सो गाइस आपको जो कि लिक्विड कूलर के कप के ऊपर और साथ ही में फैंस में भी आपको जो कि RGB देखने को मिल जाती है, जो कि दिखने में बहुत ही बढ़िया लगती है। सो गाइस लिक्विड कूलर की प्राइस की बात करूँ तो गाइस 5950 रुपीज़ की प्राइस है। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है सारे कंपोनेंट्स की, आप जाके वहाँ से जो कि सारे कंपोनेंट्स को जो कि परचेस कर सकते हैं। तो यार ये था हमारा कुछ पीसी बिल्ड गाइस। अगर आप इस वाले पीसी को बिल्ड करते हैं तो यार बहुत ही नेक्स्ट लेवल वाली आपको जो कि ये परफॉर्मेंस देखने को मिल जाती है। टोटल बिल्ड का कॉस्ट हो जाता है 97,665 रुपीज़। टोटली हमारा जो कि पीसी जो कि बिल्ड हो जाता है इतने प्राइस में। स्टिल आपके पास 2000 to 2400 रुपीज़ बच जाते हैं, जो कि आपके जो कि कीबोर्ड मोड्स में आप जो कि इन्वेस्ट कर सकते हैं गाइस। तो यार वीडियो अगर आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल पर नए तो चैनल को जो कि सब्सक्राइब करना मत जाना। चलिए गाइस मिलता हूँ आपको इसकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।